हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पापा जी टेक्नो में। मैं राहुल दोस्तों आज आपके लिए Redmi 13C फ़ोन में एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लेके आए हैं दोस्तों। तो आज के टॉपिक में हम बात करेंगे दोस्तों कि आप अपन फ़ोन को जैसे लॉक स्क्रीन करते हैं और आपको एक साउंड होता है, तो साउंड को आप कैसे बंद करेंगे। जैसे कि दोस्तों आपका लॉकिंग जैसे लॉक करते हैं डिवाइस, तो ऐसे डिवाइस में आपके एक साउंड होता है, तो साउंड को आप कैसे बंद करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो पे बने रहिएगा और आप हमारे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए। तो चलते हैं टॉपिक की ओर। तो सेटिंग ओपन करेंगे, देन दोस्तों सेटिंग ओपन करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ जाएंगे हम साउंड एंड वाइब्रेशन वाले ऑप्शन पे, तो उसको टैप करेंगे। देन टैप करने के बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे जाएंगे दोस्तों हम सीधे ऑप्शन आपको जैसे कि शो हो रहा है एडिशनल सेटिंग वाला, तो इसको टैप करेंगे। देन टैप करने के बाद दोस्तों जैसे कि हमें यहाँ कुछ ऑप्शन शो होते हैं, तो हमारा यहाँ तीसरा ऑप्शन शो हो रहा होगा प्ले साउंड वर्किंग लॉक डिवाइस। तो इससे आपको जैसे कि यहाँ ऑन दिख रहा है तो इसे ऑफ़ कर देना है। ऑफ़ करने के बाद आपके फ़ोन में ऑटोमेटिकली जो लॉक स्क्रीन साउंड था वह बंद हो जाएगा। तो इसी प्रकार से दोस्तों आप अपने फ़ोन में यह सेटअप कर सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए दोस्तों। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।